अबे साला क्या मौसम है। अरे ये तो अंधा है, साले के पैसे चुरा लेता हूँ। अरे इसकी बहन को नमन उसके पैसे चुराता है। रुक तेरे को बताती हूँ। तेरे पैसे निकाल लिए, ये ले गरीब। अरे गरीब अम्मा, ये कटोरा यहाँ करो और सुनो, अभी तुम हारे पैसे चोरी हो जाते। एक चोर आया था, संभल के रहना। वो तो अच्छा था कि मैं यहाँ पर थी, वरना चोरी हो जाती। दोस्तों, माँ के लिए तो सब लाइक सब्सक्राइब करते हैं। देखते हैं पापा के लिए कौन लाइक सब्सक्राइब करेगा।